क्या आप जानते हो कि एरोप्लेन हाईजैक होने पर पायलट आपको मरने के लिए छोड़ के प्लेन से निकल के भाग सकता है? कसम से। इसके लिए सबसे पहले पायलट को कॉकपिट की विंडो खोलनी होती है और ऊपर की तरफ एक रोप सेक्शन होता है जिसके अंदर लंबी सी रस्सी होती है। इसको विंडो से बाहर फेंको और अगर आपके हाथों में जान है तो इस रस्सी से लटकते हुए नीचे उतर जाओ बिना टांगे तोड़वाए। लेकिन अगर पायलट थोड़ा कमजोर सिंह हो तो ऊपर वाला ढक्कन खोलो, इधर से ये स्टेप निकालो, पीछे की साइड से हैंडल निकालो जो कि ऑलरेडी रील से बंधा होता है। इसे टाइट की पकड़ के स्टेप पर पैर रखो और ऊपर से बाहर निकल जाओ। फिर पैसेंजर्स के लिए दुआ करके कूद जाओ। रील ऑटोमेटिकली आराम से नीचे उतार देगी।